हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल किचन रेसिपीज़। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी हमारे देश में कोविड की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। ऐसे में बहुत ही ज़रूरी है कि हम अपने घर पे रहें और सभी नियमों का पालन करें, प्रिकॉशंस लें। बाहर का कुछ भी खाना पीना अवॉइड करें, जो भी हो घर में बनाएं, घर का खाएं। कोविड के साथ साथ बदलते मौसम में कई बीमारियां भी बढ़ती हैं, जैसे सर्दी, खांसी। तो आज हम एक बढ़िया सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इसका मात्र 1 से 2 बार सेवन करने से ही सभी प्रकार की खांसी, सर्दी, जुकाम दूर हो जाएंगे। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये हमने हल्दी पाउडर लिया है, सेंधा नमक लिया है, कुछ लौंग, कुछ साबुत गोल मिर्च, अदरक। इन सभी चीज़ों के अपने अलग ही अलग औषधीय गुण हैं। साथ ही में हमने हनी लिया है। तो यहाँ पे हमने 2 चम्मच हनी लिया है। तो पैन हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। काली मिर्च और लौंग डाल देंगे और इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। लौंग का फूल हम तोड़ के अलग कर लेंगे। लौंग और काली मिर्च हमारी रोस्ट हो चुकी है। तो अब हम इसे कूटनी में डाल के दरदरा कूट लेंगे। हमने दरदरा कूट लिया है। तो इसका सेवन कुछ इस प्रकार करना है। छोटे बच्चों को आप 1 चुटकी खिला सकते हैं हनी के साथ, और बड़े लोग इसका 4 चुटकी सेवन कर सकते हैं। तो सभी चीज़ों को हम हनी में डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें सेंधा नमक डाल देंगे। थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा सौंठ का पाउडर डाल देंगे। अगर आपके पास सौंठ का पाउडर नहीं है तो आप इसमें अदरक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। इसका नियमित रूप से सेवन करने से आप सभी प्रकार की खांसी, सर्दी, जुकाम से बचे रह सकते हैं। तो आज की वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।